लंगर की दाल दुनिया के किसी भी महंगे तो महंगे अते लजीज ते लजीज पकवान नूं भी मात पाउंदी है, क्योंकि कोई मात्र ढिड भरन की चीज़ नहीं होंदी, सगों प्रसाद होंदा है। वह प्रसाद जिस नूं बेहद श्रद्धा भावना दे नाल सतनाम वाहिगुरु का जाप करते हुए तैयार किया जाता है, तो संगत च वरताया जाता है। रूहानियत दा केंद्र सचखंड श्री हरिमंदर साहब, जिथे रोजाना देश विदेशों तो लखां की गिनती विच संगतां नतमस्तक हुंदियां ने, ते दुनिया की सब तो वड्डी रसोई श्री गुरु रामदास लंगर घर में आके लंगर छकदियां ने। पर इस अस्थान ते कदे भी लंगर दे विच किसी भी चीज़ की थोड़ नहीं पैंदी। तो इस लंगर का एक अहम हिस्सा दाल किंज तैयार की जाती है, किन्ने समय विच पक के तैयार होंदी है, ये जानने के लिए असीं पहुंचे हाँ श्री गुरु रामदास लंगर घर की रसोई च, और रसोई जिथे सिर्फ दाल तैयार की जाती है, जिसनों खाने की हर कोई इच्छा रखता है, जिसनों हर कोई सराहता है। तो वह प्रसाद है जो मन की तृप्ता के नाल नाल पेट पूजा के नाल नाल शांति जिहड़ी है वह भी बख्शता है। तो श्री गुरु रामदास लंगर घर के बिल्कुल नाल ही रसोई है, जिथे सारा दिन सिर्फ दाल तैयार की जाती वड्डे वड्डे कड़ाहियां दे विच, और इसकी आरंभता तड़क सार तो की जाती है। लगभग 4 से 5 घंटे के एक बार जिहड़ी है दाल तैयार होंदी है, और लगातार इस तरह इत्थों तैयार करके श्री गुरु रामदास लंगर घर में 24 घंटे वरताए जाने वाले टुट लंगर दाल जिहड़ी है वरताई जाती है, जिसनों खा के संगतां खासियां खुश भी होंदियां ने। तो सब तो पहला गल करांगे मैनेजर सुखराज सिंह घर के नाल, तो जरूर जानने की कोशिश करांगे कि आखिर प्रक्रिया की रहिंदी है, तो जां रसद जिहड़ी है किन्नी कु रोजाना लागत है। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਮਨੇਜਰ ਸਾਹਿਬ, ਸੱਚਖੰਡ ਸ੍ਰੀ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ, ਸ੍ਰੀ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ 'ਤੇ ਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਤੋਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਰਸ਼ਨ ਦੀਦਾਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਉਂਦੀਆਂ ਹਨ, ਔਰ ਹਰ ਇੱਕ ਸੰਗਤ ਦੇ ਦਿਲ ਦੀ ਇੱਕ ਤਾਂਘ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਸ੍ਰੀ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਲੰਗਰ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਾ ਛਕਿਆ ਜਾਵੇ, ਔਰ ਉਹ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ 24 ਘੰਟੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦਾ ਲੰਗਰ ਇਹ ਚੱਲਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਲੱਖਾਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਛਕਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਦਾਲ ਮੇਨ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੇ ਲੰਗਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਰਤਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਬਾਕੀ ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਮੌਸਮੀ ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਨਾਲ ਵਰਤਦੀਆਂ ਹਨ, ਪਰ ਦਾਲ ਜਿਹੜੀ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੀ ਹੈ ਉਹ ਹਰ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਲ ਉਹ ਦਾਲ ਵਰਤਣੀ ਵਰਤਣੀ ਹੈ ਲੰਗਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ 24 ਘੰਟੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲਦੀ ਰਹਿਣੀ ਹੈ। ਅਕਸਰ ਹੀ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਵੇਂ 24 ਘੰਟੇ ਲੰਗਰ ਵਰਤਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਕਦੇ ਵੀ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਥੋੜ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੀ, ਉਹਦਾ ਕੀ ਰਾਜ ਹੈ? ਇਹ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਵਾਧਾ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਕਦੇ ਘਾਟਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਜਿਉਂ ਜਿਉਂ ਖਾਂਦੀ ਸੰਗਤ ਜਦੋਂ ਸੰਗਤ ਆ ਰਹੀ ਵੱਧਦੀ ਆ ਰਹੀ ਆ, ਤਿਉਂ ਤੋਂ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਟੋਟ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ, ਨਾ ਰਸਤਿਆਂ ਦੀ ਟੋਟ ਆ ਰਹੀ ਆ, ਨਾ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਅਜੇ ਤੱਕ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੇਖੀ ਕਿ ਗੁਰੂ ਘਰ ਵਿੱਚ ਲੰਗਰ ਮਸਤਾਨਾ ਹੋਇਆ ਹੋਵੇ। ਚਾਰਜ ਨੇ ਬਲਬੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਕੁਛ ਸਵਾਲ ਸਾਡੇ ਮਨ 'ਚ ਨੇ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹਾਂਗੇ। ਬਲਬੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਇੱਕ ਅਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਸਿਰਫ ਲੱਕੜ ਜਿਹੜੀ ਉਬਾਲ ਕੇ ਬੜੀ ਮੱਠੀ ਅੱਗ 'ਤੇ ਦਾਲ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਜਿਹੜੀ ਲੱਕੜ ਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਦਾਲ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਬਣਦੀ ਆ, ਮੱਠੀ ਅੱਗ 'ਤੇ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਬਣਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਆ ਅਤੇ ਚੱਲਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਆ, ਇਹ ਨੂੰ 4-5 ਘੰਟੇ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਅਤੇ ਗੈਸ ਦੀ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਇੰਨੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਹੋਰ ਕੀ ਵਸਤਾਂ ਪੈਂਦੀਆਂ ਦਾਲ ਦੇ? ਹੋਰ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਦੇਸੀ ਘਿਓ ਪੈਂਦਾ, ਹਰੀ ਮਿਰਚ ਪੈਂਦੀ ਆ, ਮਸਾਲਾ ਪੈਂਦਾ, ਘਿਓ ਪੈਂਦਾ ਵਾ, ਹਰ ਖਾਦਰ ਕਾ ਮਿਰਚ ਹਰ ਚੀਜ਼। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਬਸ ਸਤਨਾਮ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਜਾਪ ਕਰਦੀ? ਹਾਂ, ਸੰਗਤਾਂ ਜਾਪ ਕਰੀ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਨਾਲੇ ਆਪਣੀਆਂ ਦਵਾਈ ਵੀ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਨਾਲ ਕਰ। ਲੱਕੜ ਕਿੰਨੀ ਲੱਗਦੀ ਹੁੰਦੀ? ਲੱਕੜ ਜੀ ਸਾਡੀ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀ ਰੋਜ਼ ਦੀ 50-60 ਕੁਇੰਟਲ ਲੱਗਦੀ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਜਿਵੇਂ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ 25-26 ਕੁਇੰਟਲ ਦਾਲ ਤਿਆਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, 25 ਕੁਇੰਟਲ ਤੋਂ ਵੱਧ ਦਾਲ ਤਿਆਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਅਤੇ 50 ਕੁਇੰਟਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲੱਕੜ ਬਣਦੀ? ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, 50 ਕੁਇੰਟਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਾਲ ਖੀਰ ਵੀ ਤਿਆਰ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਚੌਲ ਵੀ, ਹਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਵੀ ਨਾਲ ਤਿਆਰ ਹੁੰਦੀਆਂ। ਸੰਗਤਾਂ ਬੇਹੱਦ ਸ਼ਰਧਾ ਭਾਵਨਾ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਲੰਗਰ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਰਤਾਈ ਜਾਣੀ ਦਾਲ ਤਿਆਰ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਇਹਦਾ ਸਵਾਦ ਦਾ ਕੀ ਰਾਜ ਹੈ ਦਾਲ ਦਾ? ਸਵਾਦ ਜੀ ਰਜਦੀ ਬੜੀ ਹੈ, 5-5 ਘੰਟੇ ਰਜਦੀ ਹੈ ਜੀ, ਬਾਕੀ ਸਮਾਨ ਪੂਰਾ ਪੈਂਦਾ ਵਾ, ਇਹ 'ਚ ਮਸਾਲਾ ਪੈਂਦਾ 1/2 ਕਿਲੋ, ਲਾਲ ਮਿਰਚ, ਹਰੀ ਮਿਰਚ, ਕੁਇੰਟਲ ਦਾ 10 ਕਿਲੋ ਘਿਓ, 4 ਕਿਲੋ ਲਸਣ, 4 ਕਿਲੋ ਅਦਕਰ, 25 ਕਿਲੋ ਪਿਆਜ਼, ਬਾਕੀ ਇਹ 3 ਕੁਇੰਟਲ, ਹਾਂ 15 ਕਿਲੋ ਤੇਲ, ਕੁਇੰਟਲ ਦਾ 5 ਕਿਲੋ ਤੇਲ ਪੈਂਦਾ ਸਰੋਂ ਦਾ, ਅਤੇ 10 ਕਿਲੋ ਘਿਓ ਦੇਸੀ। ਹਾਂਜੀ, ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਰਾਜ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਹੈ ਜੀ, ਬਾਕੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਵੇਖੋ, ਰਿਜਣ ਡੀ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਇਹ 9 ਵਜੇ ਦੀ ਪਾਈ ਹੈ, 1 ਵਜ ਗਿਆ, 4 ਘੰਟੇ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹਨੂੰ ਰਜਦੀ ਨੂੰ, ਹਾਂ ਹਾਲੇ ਹੋਰ 2 ਵਜੇ ਤੱਕ ਰਜਦੀ ਰਹਿਣੀ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਹੀ ਤਿਆਰ ਹੋਈ ਜਾਣੀ, ਮੁੜ ਕੇ ਇਹ ਤਿਆਰ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਇੱਧਰ। ਹਾਂ ਅੱਛਾ, ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਤੀ ਹੋਈ ਅਗਲਾ? ਹਾਂਜੀ, ਇੱਧਰੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਵੇਰੇ ਨਵੇਰੇ 5-4 ਕੁਇੰਟਲ ਨਿਕਲ ਗਈ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਜੀ,
चार क्विंटल का, चार क्विंटल दस बजे कटी है। ये चार क्विंटल, हाँ चार क्विंटल मेरे पांच बजे निकल गई, चार क्विंटल दस बजे कटी है, अठ हो गई, तीन बनती है वो तीन छे क्विंटल, हाँ हो बाकी रात हाले पूरी पई है, हाँ रात हाले पूरी बारह बजे तक बंद ही रहनी रात, हाँ यही शिफ्ट चेंज होती रही बारों बारी। तो सतनाम वाहिगुरु का जाप करते हुए श्रद्धालु सेवादार बड़ी श्रद्धा भावना के नाल ये दाल तैयार कर रहे हैं। एक बार असं जरूर तुहानू हेठां पट्ठियां का भी दृश्य जिहड़ा साझा करना चाहवांगे, तो बड़ा अद्भुत नज़ारा है। तो असीं भी कोशिश की कि जरूर संगतां नूं ये जानकारी संगतां दे नाल दर्शकां दे नाल साझी करिए कि लंगर दे विच बेहद स्वाद मनी जाण वाली दाल दे स्वाद दा आखर राज की है और किन्नी मेहनत इस नूं तैयार होण ते लगदी है। किस तरह रात 12 बजे तो अरदास करके दाल दी जिहड़ी है तैयारी करन दी शुरुआत की जाती और 5 to 6 घंटे च इस तरह ये लकड़ की अग ते मठी मठी अग ते जिहड़ी है दाल रिन के तैयार होंदी है ते श्री गुरु रामदास लंगर घर दे विच वरताई जाती है। तो शायद यही कारण है कि लंगर दी इस दाल दा दुनिया विच कोई भी सानी नहीं मिलता। पर रसोई च था शरदा ते 5-6 घंटे की मेहनत के नाल तैयार की गई दाल श्री गुरु रामदास लंगर घर च लियांदी जाती है और उस तो बाद श्रद्धालुओं वालों सतनाम वाहिगुरु का जाप करते हुए बाल्टियां भर भर के संगत तक पहुँचाई जाती है। वो संगत जो देश विदेशों तो सचखंड श्री हरिमंदर साहब के दर्शन के लिए पहुँचदिया ने। श्री गुरु रामदास लंगर घर में अजिहे 3 हाल ने, 3 मंजिल जिन्हां दे विच कुल 8 to 10 हज़ार श्रद्धालु एक टाइम पर लंगर छकते हैं। तो 24 घंटे इत्थे लंगर वरताया जाता है जिथे आम दिनों दे विच 1 लाख के करीब श्रद्धालु जिहड़ा है वह श्री गुरु रामदास के दर से नतमस्तक होंदे ने और लंगर घर चा के अटुट वरताया जाता लंगर छकते हैं। उत्थे अजकल छुट्टियां चल रही हैं तो संगत 50% तो वाधा होया तो आम दिनों दे विच 1.5 लाख के करीब श्रद्धालु जो है और रोज़ाना एक दिन देश विदेशों तो धन गुरु रामदास के दर से नतमस्तक हो के गुरु घर का आशीर्वाद लेंदे ने और श्री गुरु रामदास लंगर घर चा के लंगर छकते हैं। तो जेकर गल की जाए शनि एतवार की वीकेंड की तो यह गिनती होर भी ज़्यादा वधदी है, लगभग 2.5 to 3 लाख तक पहुँच जाती है। पर कदे भी गुरु रामदास के लंगर किसी चीज़ की कोई थोड़ नहीं पैंदी और संगतां दी आमद भावें 5 लाख तो लंघ जाए पर लंगर इस तरह 24 घंटे टुट वरताया जाता है। दाल प्रशादे दे नाल नाल खीर वरताई जा रही है, एक हरी सब्जी वरताई जा रही है, जल वरताया जा रहा है, इस दे अलावा बाहर चाह 24 घंटे वरताई जाती है। तो संगतां हमेशा तांग रखदियां ने कि जो सचखंड श्री हरिमंदर साहब विखे नतमस्तक होने के लिए जाइए। मेरा नाम महेश है, मैं गुजरात जामनगर से आया हूँ जी। हाँ जी, पहली बार आए क्या? हाँ जी। आज आप आए यहाँ तो सबसे अहम चीज़ जो गुरु रामदास के लंगर है वो छक रहे हैं, तो दाल का स्वाद कैसा लगा जी? दाल का स्वाद, ऐसी दाल कहीं नहीं बनती, कितना भी कोशिश करो कहीं नहीं बनती, कितना भी कुछ कर लो ना ऐसा दाल नहीं बनता। बिल्कुल बिल्कुल, ऐसा लगता है स्वर्ग में आ गए बस। पर यही दाल घर च नहीं बन सकती? नहीं जी, जितनी मर्जी कोशिश कर लो नहीं बनती है यही दाल। हाँ जी अलग स्वाद। हाँ जी, गुरु का लंगर है जी। आप फर्स्ट टाइम आओ मैं यहाँ पे ना, बहुत ही सुंदर, मन ही नहीं कर रहा यहाँ से जाने का। अभी आप लंगर सकते हैं। जी जी, बहुत देर में नंबर आया। लंगर का स्वाद ऐसा है कि बस मन कर रहा है खाते जाओ, पेट नहीं भर रहा है, बस ये है कि खाते जाओ। बहुत सुंदर प्रसाद है, बहुत सुंदर। दाल बहुत अच्छी है, खीर तो फेमस है सरदारों की, पंजाबियों की फेमस है, बहुत अच्छी बनाई है प्रसाद, टोटली बहुत अच्छा प्रसाद बनाया है। बहुत ही बढ़िया स्वाद है, ऐसा लग रहा है खाते ही जाए। हाँ, भूख भूख मर ही नहीं रही है, भूख लगी जा रही है। और यार सतगुरु जी दी असीसा संगत लई दाल आपे स्वाद ही होनी है जी, इहदा अंत हो ही नहीं सकदा, किते ना पाया जा सकदा। बिल्कुल सरबलोह दे वड्डे वड्डे कड़ाहियां दे विच बेहद श्रद्धा भावना दे नाल सतनाम वाहिगुरु दा जाप करदे होए दाल जिस दे विच गुरबाणी दा रस भी श्रद्धा भी है प्यार भी है, तो वह दाल जिहड़ी है श्री गुरु रामदास लंगर घर 6 घंटे की अथाह मेहनत तो बाद तैयार करके वरताई जाती है। तो शायद यही कारण है
कि दुनिया भर में इस दाल का कोई सानी नहीं मिलता, क्योंकि यो प्रसाद है जो बड़ी श्रद्धा भावना के नाल वाहगुरु का नाम जपते हुए तैयार किया जाता है तो संगतों में अटुट वरताया जाता है। कैमरा पर्सन अवतार सिंह मनिंदर सिंह मोंगा, PTC News, अमृतसर।